दोस्तों नमस्कार। मैं जय जवान आजादे हिंद से मोहसिन खान इंसानियत का पैगाम में आपका स्वागत करता हूं। और आज मैं अपने मजदूर भाइयों को एक कानून बीओसीडब्ल्यू एक्ट 1996 के विषय में बताऊंगा। जो भी मेरे साथी, मेरे दोस्त इस निर्माण से जुड़े हुए हैं, उनके बीच में इस कानून के बारे में ज़्यादा तरीके से और खोल कर मैं बताने की कोशिश करूंगा। बीओसीडब्ल्यू ये एक्ट 1 मार्च 1996 में पूरे हिंदुस्तान में लागू हुआ। और इस एक्ट में ये हर जगह जो भी निर्माण 1 साल से ऊपर का होगा उसमें ये लागू किया जाएगा। और जो भी मजदूर इससे जुड़े हुए हैं, चाहे वह स्किल्ड हो, अनस्किल्ड हो, या फिटर हो, इलेक्ट्रिशियन हो, प्लम्बर हो, या सफाई कर्मचारी तक हो, तो मजदूर के जो निर्माण कार्य में बिल्डिंग कंस्ट्रक्शन वर्क से कोई भी व्यक्ति इस प्रकार का जुड़ा हुआ है, वो इसमें इस कानून के तहत उसको लाभ मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले हम आते हैं कि ये कानून है क्या और यह कानून बताता क्या है और इससे जो है मजदूरों को क्या क्या लाभ है। तो हम सबसे पहले इसके बारे में जो चर्चा करेंगे कि यह कानून जो भी बिल्डिंग बनाता है, एम्प्लॉयर यानी कि बिल्डिंग का मालिक, तो उस बिल्डिंग को बनाने के लिए सबसे पहले उसको बीओसीडब्ल्यू में रजिस्टर्ड करना जरूरी है, पहली बात। और दूसरी बात ये कि उसका कार्य 1 साल तक चलता है। तब मान के चलिए बहुत सा अगर कंस्ट्रक्शन का काम है 2 दिन, 10 दिन या 2 महीने के लिए है, तो उसको रजिस्ट्रेशन कराने की जरूरत नहीं है। और दूसरी बात, किसी भी एस्टेब्लिशमेंट पर यदि 10 मजदूरों से ज्यादा, 10 मजदूर या 10 मजदूरों से ज्यादा काम कर रहे हैं, उस एम्प्लॉयर को भी रजिस्ट्रेशन कराना अनिवार्य है। अब बात आती है कि इस बीओसीडब्ल्यू एक्ट के तहत प्रिंसिपल एम्प्लॉयर की क्या जिम्मेदारी रहेगी और एम्प्लॉयर जो कॉन्ट्रैक्टर है उसकी क्या जिम्मेदारी रहेगी। तो यहां पर मैं खोल खोल के बताऊंगा, एक एक चीज करके मैं सभी मजदूर भाइयों को जागरूक करूंगा ताकि वो इस कानून को समझें और अपने हक के लिए, अपने हकूक के लिए, इस बात के लिए वो यूनियन से सलाह लें, या यूनियन हमारी ऑर्गेनाइजेशन में कमेंट्स करके भी हमसे पूछ सकते हैं कि क्या क्या इसके लाभ हैं। तो दोस्तों जैसा कि आपको मालूम है, बीओसीडब्ल्यू एक्ट में रजिस्ट्रेशन होने का हम लोग अक्सर सुनते रहते हैं, बीओसीडब्ल्यू के क्या मजदूरों के कार्ड बन रहे हैं। और लेकिन बहुत सी जगह पर मैंने यह भी देखा, मजदूरों ने कार्ड बना लिए लेकिन उसको ये नहीं मालूम कि इसका लाभ कैसे लिया जाए, या उसको यह नहीं मालूम कि इससे इससे क्या क्या लाभ होते हैं, मिलते हैं। दूसरी बात, वह इतना जागरूक नहीं है, वह अपनी बात को इस प्रकार से सामने लेबर ऑफिस में पेश नहीं कर पाता है, जिस वजह से उसको बेचारे को लाभ से वंचित रहना पड़ता है। जिस भी मजदूर ने किसी भी कार्यस्थल पर अगर 90 दिन से ज्यादा काम किया है तो उसका कार्ड बनना जरूरी है, पहली बात। दूसरी बात, यह कार्ड, क्योंकि प्रिंसिपल एम्प्लॉयर की भी यह ड्यूटी है कि वह अपने यहां पर कैंप लगवावे कि ऑफिसर या जो इसका लेबर वेलफेयर ऑफिसर है या एक बोर्ड है, हर राज्य में इसका बीओसीडब्ल्यू का बोर्ड नियुक्त हुआ है। उस बोर्ड का एक ऑफिसर एस्टेब्लिशमेंट पे आएगा और जिन्होंने 90 दिन से ज्यादा काम किया है, कॉन्ट्रैक्टर उसको लिख के देगा और उसके बिहाफ पे उसको एक आईडी प्रूफ देना है, और वो स्किल्ड है अनस्किल्ड है वो उसमें लिखा रहेगा और उसका कार्ड वो बन जाएगा। उस कार्ड के बनने के बाद सबसे पहला बेनिफिट तो उसको ये है, यदि वह काम करते हुए दुर्घटना में उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसे 5 लाख रुपया मिलना है, पहली बात। दूसरी बात, वो अपना औजार खरीदने के लिए उसको पैसा बीओसीडब्ल्यू से मिलना है। तीसरी बात, यदि उसकी उसके उसके उसका कोई बच्चा है और वह बच्चा पढ़ाई में ठीक ठाक है और पढ़ना चाहता है तो उसमें छात्रवृत्ति की योजना है। और मजदूर के यदि लड़की पैदा होती है तो उसको 20,000, सॉरी, लड़की अगर पैदा होती है तो 21,000 और लड़का पैदा होता है तो 20,000।
ये बीओसीडब्ल्यू का कार्ड जिस मजदूर का बना हुआ है उसको ये लाभ मिलना है। और 1 साल भाई अप्लाई आज करेंगे आप तो जरूरी नहीं है कि आपको 2 दिन, 4 दिन या 5 दिन में मिल जाए। उसका पूरा एक समय सीमा दी गई है और उस समय सीमा के अनुसार 1 साल का उसके अंदर जो है वक्त लगता है। 1 साल के अंदर आपको वह पैसा मिलेगा। फिर आ जाती है मजदूर अगर दुर्घटना हो जाए और स्थिति गंभीर ना हो के कहीं चोट लग जाए या मान के चलिए हल्का फल्का कहीं लगा तो 5,000, और थोड़ा सा अगर मान लो थोड़ा सा चोट ज्यादा गहरा लगा है तो इलाज के लिए उसे 20,000 मिलना है। ये सारी चीजें हैं सोशल सिक्योरिटी सोशल स्कीम के तहत, क्योंकि बीओसीडब्ल्यू यह निर्धारित करता है कहीं भी बिल्डिंग अगर बन रही है क्या वहां पर सोशल सिक्योरिटी का सही देखरेख हो रहा है या नहीं हो रहा है। यह देखरेख करता है कि वहां पर लेबर मजदूर की जो दशा है वो क्या दयनीय तो नहीं है। ये सारी चीजें दरअसल आज के हालात मैं आपको बताऊं, कानून बहुत से बनते हैं और कानून का सही रूप से हकीकत तौर में पालन नहीं होता है। मैं इसमें सरकार का भी दोष नहीं कहूंगा, ना ही मैं एडमिनिस्ट्रेशन ऑफिस का दोष कहूंगा, दोष कहूंगा हम सभी का। हम सभी लोग एक्चुअली जागरूक नहीं है और जागरूकता का जो अभाव है जिसके कारण आज दयनीय स्थिति होती जा रही है। मेरे ऑफिस में अक्सर वर्कर आते रहते हैं, कंस्ट्रक्शन वर्कर, और जब भी मैंने देखा है 80% लोगों से मैंने ये बात पूछी है क्या आपका बीओसीडब्ल्यू कार्ड बना, तो वो अक्सर ये कहते हैं कि मेरा बीओसीडब्ल्यू कार्ड बना ही नहीं। कितने तो ये कहते हैं कि सर मुझे मालूम ही नहीं कि बीओसीडब्ल्यू कार्ड है क्या। कई कंपनियों के पास जब मैं गया, कंपनियों से मैंने मांगा कि क्या आप मुझे बीओसीडब्ल्यू में रजिस्टर्ड हैं, आप इसकी आप कॉपी देंगे, तो कंपनी देने से इनकार करती है। भाई इसकी मॉनिटरिंग के लिए क्या है, क्या पहल है, इसका ख्याल रखना पड़ेगा और सिस्टम के खिलाफ हमें एकजुट मिलकर इसके लिए आवाज उठानी पड़ेगी। ढेर सारे लाभ इतने हैं कि शायद मैं गिना गिना के थक जाऊंगा जो बीओसीडब्ल्यू के द्वारा जो है मजदूरों को दिया जाता है। अब आता है मजदूर। भाई मजदूर के लिए इतने लाभ हैं फिर भी जमीनी हकीकत पर हम जाते हैं तो वहां पर हमें कुछ मिलता नहीं है। अगर मजदूर का अपना कोई मकान है और वह मकान बनाना चाहता है, जमीन है और वह उसको बनाना चाहता है, तो उस बीओसीडब्ल्यू कार्ड के तहत 1.5 लाख के आसपास उसको रुपया मिलता है। लेकिन 5 लाख का मतलब उसमें वो हो, उसमें अनुदान उसको 1.5 लाख रुपए मिलता है। इसी प्रकार के कई और योजनाएं हैं, जैसे कि वह बेटी का विवाह करना चाहता है तो उसके लिए वह लोन ले सकता है। और इसी प्रकार का और भी है, वो खुद बीमार होता है तो अपना इलाज करने के लिए भी उसको सहायता राशि दी जाती है। तो दोस्तों और मेरे मजदूर भाइयों, मैं सिर्फ आपसे यह विनती करूंगा कि इस बीओसीडब्ल्यू के बारे में जानें, जो कि एक्ट 1996 में पूरे हिंदुस्तान में लागू किया गया और इस एक्ट के तहत यह समझाया गया कि प्रिंसिपल एम्प्लॉयर जिसकी जमीन है उसकी क्या जिम्मेदारी होगी। यह समझा गया कि बीओसीडब्ल्यू का जो कार्ड बनेगा मजदूरों के लिए उस मजदूरों को क्या फायदा होगा, क्योंकि जो भी एस्टेब्लिशमेंट बनता है जहां काम होता है उसका सेस कटता है और सेस अमाउंट जो है ये एक तरीके का वेलफेयर बोर्ड में जाता है और वो बोर्ड में जो पैसा इकट्ठा होता है वो बेसिकली मान के चलिए वह पैसा मजदूरों का है और मजदूरों के वेलफेयर में वह पैसा लगना चाहिए। लेकिन सवाल यह है कि बिचौलिए इतने पैदा हो गए हैं, ये दलाल इतने पैदा हो गए हैं जो कि मतलब खुद कईयों का कार्ड बना बना के वो लाभ ले रहे हैं। अधिकारी उससे मिल गया, अधिकारी बिचौलिए से मिल गया, कई यूनियन के लीडर मिल गए और इस तरीके से लोग जो है इससे लोगों को नुकसान पहुंच रहा है। तो मजदूर भाइयों, मैं आपसे बस निवेदन करूंगा कि इसको ज्यादा समझे और इसी प्रकार की मैं और भी आगे कई वीडियो जो है आपसे शेयर करूंगा। धन्यवाद।